तो गाइस आज हम करने वाले हैं एक प्रो लेवल का बिल्ड जिसमें कि Ryzen 7 यूज़ हुआ है और आपके सामने ये सभी कंपोनेंट्स दिखाई दे रहे होंगे स्क्रीन पर। ये सभी हमने इसमें यूज़ किए हैं और ये उनके प्राइजेस। ये कुछ ऐसा ही दिखेगा हमारा पीसी। ये बेंचमार्क 370 FPS वैलोरेंट में, कॉल ऑफ ड्यूटी 90 FPS एंड अदर्स। ये पावर कंजम्पशन है सभी कंपोनेंट्स की। ये फाइनल